यार जल्दी को चल, ट्रेन आने को है। हाँ जा जा। और यार टिकट तो हम पे है ही ना। अबे टिकट लेने जाएंगे तो ट्रेन छूट जाएगी, जो होगा वो देखा जाएगा। अभी वो देख दिया गया। अबे अब क्या करें, कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। आइडिया, एक काम कर, तू अपना चार्जर केबल और ईयरपोर्ट दे। अरे केबल ले लियो, ईयरपोर्ट ले लियो और पावर बैंक भी ले लियो, एकदम सस्ते दामों में लगा दूंगा भैया। अरे सर केबल ले लो आप भी, 100 रुपए में दे दूंगा सर। ए चल चल चल। मान गए भैया। इसी को कहते हैं सिस्टम।